पापा जी हाँ मेरी रील बना दो नए काम ना तो छोटो रील। हाँ बना दो जल्दी सी फोन में यहाँ। अब भाड़ा मैंने रील को तो बेरो को नहीं। हाँ। अरे मेरे हाथ में जेली है, तेरी रेल जरूर बना दूं। पहली पहली बार मोहब्बत की है, कुछ न समझ में आए मैं क्या करूं। बता तो मधु भाड़ा। बताओ भाई जी। आपने मोलगढ़ में ने है चूने में है बस स्टैंड पर है मूंगफलिया की रेडी लगा हल्के की ठंडा बहुत गजब बिकेगी तेरी। धंधो एक ही नंबर को चल तेरे भाई। मर जाना था ये भेद नहीं था खोलना, ओ खोलना।